इन सर्दियों के मौसम में खांसी जुकाम से राहत पाने के लिए मैं एक स्पेशल काढ़ा लेकर आई हूँ। 1 गिलास पानी ले लिया मैंने, 2 अंजीर, 4 किशमिश, दालचीनी डाल देंगे, आधा चम्मच सौंफ, 2 काली मिर्च, 1 इलायची हरी पीस कर, और ये हैं कड़ी पत्ते 4, और पुदीना डाल देंगे, पुदीने के पत्ते, और पिसा हुआ अदरक डाल देंगे। इन्हें खूब अच्छे से उबालेंगे। मुझे इसमें थोड़ा सा पानी कम लग रहा है, इसलिए इसमें मैं आधे से पौना गिलास और डाल दूंगी, और इसे खूब उबाल कर जब आधा गिलास रह जाए तब इसे छान लेंगे। अगर आपको ये मेरा काढ़ा अच्छा लगा, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें।